Today we are going to read the weekly current affairs 17 August to 23rd August 2026। तो आज हम लोग वीकली करंट अफेयर्स को देखेंगे 17 अगस्त से 23rd अगस्त तक 2026। ये थोड़ा 2025 हो गया, सॉरी फॉर दैट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू रीड द 17th अगस्त करंट अफेयर्स। पहले 17th अगस्त करंट अफेयर्स को हम एक थोड़ा रिवाइज कर लेंगे। फर्स्ट न्यूज़, PM Modi's Independence Day turban. The color of bandage turban owned by PM Modi is red. The bandage turban is Rajasthani red बाधनी टर्बन। सो PM मोदी इस बार के जो इंडिपेंडेंस डे रेड फोर्ट से एड्रेस किए थे, उन्होंने रेड बाधनी लाल रंग की बाधनी राजस्थान के हैंडक्राफ्टेड पगड़ी पहने थे। 15 अगस्त को इस बार 18th इंडिपेंडेंस डे इंडिया ने सेलिब्रेट किए हैं। सेकेंड न्यूज़, नासा's वॉयेजर 2 मिशन। नासा ने वॉयेजर 2 मिशन को फिर 1 साल के लिए एक्सटेंडेड किए हैं, बिकॉज इसके जो फ्यूल है फ्यूल अभी तक ख़त्म नहीं हुए। इस वॉयेजर मिशन फर्स्ट लॉन्च हुए थे 20 अगस्त 1977 एंड इट एक्सप्लोर्ड जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस एंड नेपच्यून। ये जुपिटर, सैटर्न और यूरेनस एंड नेपच्यून को स्टडी कर रहे थे। थर्ड न्यूज़ इज ओम बिरला द स्पीकर मेड the Moses Wetangula the Speaker of Kenya's National Assembly in New Delhi. He is the Kenya's National Assembly Speaker Moses Wetangula. Kenya is a East African country. Kenya East African country है, इसका कैपिटल है नायरोबी। नायरोबी केन्या में UNEP का हेडक्वार्टर भी है। एंड अफ्रीका में सेकेंड हाईएस्ट जो माउंटेन है माउंट केन्या इसी देश में है। लामू आइलैंड इंडियन ओशन में है एंड इस नायरोबी और केन्या की जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिटी है मोम्बासा, इस सिटी में इंडियन ओरिजिन कम्युनिटी पीपल मैक्सिमम इस शहर में रहते हैं। फोर्थ न्यूज़, टास्क फोर्स फैल्कन स्ट्राइक लॉन्च्ड बाय US सेंट्रल कमांड सेंटकॉम। It is a multinational multi-domain attack drone task force। इसका डेट जो अनाउंस हुए हैं वो 13 अगस्त 2026 है। ये ड्रोन टास्क फोर्स है और ड्रोन है। इंडिया में सेम जो ड्रोन की बैटालियन है वो भैरव बैटालियन है। And also remember the Cobra is the female paramilitary force of India. The Russian President Vladimir Putin visit the Kuril Island first time. The Kuril Island is a Russian island and इस पे विवाद है। रशिया मैक्सिमम यूरोप में है और कामचटका की साइड में बेरिंग सी से कामचटका पेनिनसुला की संपर्क है। इस कुरिल आइलैंड और इतरुक आइलैंड में रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन की फर्स्ट विजिट रही है। इंडोनेशिया में फिर से अर्थक्वेक आए हैं और सुनामी वार्निंग जारी हुई है। 7.7 मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक थे। डेप्थ थी 10 किलोमीटर। The Shanti Act 2025
opened India's nuclear energy sector to private Indian firms and foreign partners. तो शांति एक्ट के माध्यम से हमारा जो इंडिया की न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर है वो प्राइवेट इंडियन फर्म्स को भी एक्सेस दे रही है और हमारा टारगेट है 2047 तक 100 गीगावाट पावर मेकिंग. The full form of Shanti is Sustainable Harnessing and Advancement of Nuclear Energy for Transformation of India. Next, the Kannauj place is famous for the perfume that has received GI tag. कन्नौज यूपी में है और इसका जो परफ्यूम ट्रेडिशनल परफ्यूम और इतर है वो जीआई टैग है. कन्नौज यूपी में है और ये 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट स्कीम के अंदर आती है. पीएम जनधन योजना लॉन्च हुई थी 2047 में और ये 12 इयर्स कंप्लीटेड कर चुकी है. एम्स इज फाइनेंशियल इंक्लूजन टू ओपन बैंक अकाउंट टू ओपन द रुपे कार्ड. Next, the Hareli Tihar. Hareli Tihar is an important folk festival of छत्तीसगढ़. छत्तीसगढ़ की हरेली तिहार है. ये एग्रीकल्चर और फार्मर्स और जो हमारा फार्मर्स है वो इस तिहार को मनाते हैं. ये एग्रीकल्चर तिहार है. एक राजस्थान में तीज होती है लेकिन उत्तराखंड में हरेला होती है. ये सावन के महीनों में होती है और हरियाली अमावस्या की टाइम में होती है हरेली तिहार. नेक्स्ट वी आर गोइंग फॉर नेक्स्ट 18 अगस्त की करंट अफेयर्स. 18 अगस्त की करंट अफेयर्स में सूर्यपथ तिरंगा ग्लोबल रिले फॉलो द राइजिंग सन पथ. 15 अगस्त 2026 भारत की 79th ईयर कंप्लीटेड हुई है इंडिपेंडेंस डे की. ग्लोबल सेलिब्रेशन इसके वजह से ग्लोबल सेलिब्रेशन ऑफ इंडियन फ्लैग हुई है जो फिजी से स्टार्ट हुई है. फिजी की सूबा सिटी से स्टार्ट हुई है और यूएसए में सैन फ्रांसिस्को सिटी में जाकर एंड हुई है. टोटल 54 कंट्रीज ट्रैवल द फ्लैग. नेक्स्ट साइबर कुश्ती is a launched national cyber security or AI hackathon with the ISAF Foundation. Next, nationwide sports talent hunt. PM Narendra Modi announced a nationwide hunt to identify sporting talent among the children aged 5 to 15 years, supporting India's long-term preparation for the proposed 2036 Olympics. 2036 ओलंपिक्स में इंडिया की परफॉर्मेंस बेहतर हो इसलिए पीएम नरेंद्र मोदी ने स्पोर्ट को सपोर्ट करते हुए यंग चिल्ड्रन एज 5 to 15 ईयर्स को इम्पोर्टेंस दे रही है. द ब्रिक्स ITC ट्रैक 2026 that is hosted from 17 to 21 August 2026 host in Pune. The ICT track, this is information communication and technology. ये साइबर क्राइम से रिलेटेड हुई है एंड इट इज़ ऑर्गेनाइज्ड बाय नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स. नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स इस ICT ट्रैक को ऑर्गेनाइज कर रही है.
नेक्स्ट, सुप्रीम कोर्ट एंड कैंसर नोटिफिकेशन। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि रिमेनिंग 19 स्टेट्स और यूटीज में कैंसर को नोटिफाइबल डिजीज के रूप में देखा जाएगा। द बीजेपी अनाउंस इस न्यू नेशनल टीम अंडर प्रेसिडेंट ऑफ नितिन नवीन। तीस्ता बैराज प्रोजेक्ट। नेक्स्ट, तीस्ता बैराज प्रोजेक्ट। तीस्ता बैराज प्रोजेक्ट विल इंडियाज पैनल रिव्यू एमिड ऑफ चाइना बांग्लादेश कोऑपरेशन। द तीस्ता रिवर की ओरिजिन है सिक्किम जेमू ग्लेशियर एंड फिर वहाँ से सिक्किम से वेस्ट बंगाल, देन वेस्ट बंगाल से ये बांग्लादेश में आती है और ब्रह्मपुत्र रिवर के साथ मिलकर ये जमुना नाम लेती है। सिक्किम और बांग्लादेश बॉर्डर में जो बैरेज फॉर्म करने की बात चल रही है, इंडिया कमिटी फॉर्म एंड कमिटी चेयरमैन is the chairman of Central Water Commission chairman. The name अनुपम प्रसाद। इन्होंने कमिटी चेयरमैनशिप ली है। ये अनुपम प्रसाद जी को चेयरमैनशिप के लिए अपॉइंट किए गए हैं। नेक्स्ट, मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन। 508 kilometer corridor is progressing towards its expected August 2027 launch. Guinness skydiving record. The UAE-based Indians Jamshid Thanalot, Abhishek Rawat and Isha Raj participated in a Guinness record event over Benghazi, Libya. 65 skydivers from 38 nationalities jumped from one aircraft with national flags. Social security coverage in India. PM highlighted the rise in social security coverage from about 25 crore before 2014 to 100 crore within a decade. ILO, International Labour Organization, data cited coverage rising from 19% in 2015 to 64.3% in 2025. Next, Shaptadhara Vision Vikshit Bharat 2047. It is a 7-pillar reform blueprint. Manufacturing excellence. The 7 pillars are mainly manufacturing excellence, agricultural, food processing, technological innovation, Gati Shakti, Defense Shakti, Green and Blue Economy and Indian Soft Power. The Gallantry Awards. Gallantry Awards is declared on the evening of Independence Day. The President approved 78 Gallantry Awards, including 13 posthumous awards, and list concluded 9 Kirti Chakras and 19 Shaura Chakras. Next, 18th August current affairs. 18th August current affairs, again the Tista barrage is in the news. We covered it before. हमने ये पहले भी देखा है तीस्ता बैराज, so we will skip it. We will ahead of the next news. The black buck released in Gujarat. The 20 black bucks released in Gujarat on the Independence Day. ब्लैक बक्स गुजरात के जो गिर नेशनल पार्क है वहाँ पर 20 ब्लैक बक्स को रिलीज़ किया गया है और ये ब्लैक बक्स IUCN में लीस्ट कंसर्न के अंडर आती है और गुजरात वनतरा गुजरात वनतरा में ये थे, फिर इसको गिर नेशनल पार्क में छोड़े गए हैं। गिर नेशनल पार्क किस लिए फेमस है? एशियाटिक लायन के लिए और बर्नी ग्रासलैंड के लिए। और यहाँ पर 5 मेल और 5 फीमेल को छोड़े गए हैं। एंड स्टेट एनिमल ब्लैक बक इज़ द स्टेट एनिमल ऑफ आंध्र प्रदेश, पंजाब एंड हरियाणा। The first multilingual Indian speech recognition model. First multilingual Indian speech recognition model was trained on 65 language and dialects. The name mentioned Sharvam or
Sharwani. Handwriting is टोटल 65 लैंग्वेज एंड डायलेक्ट्स में इसको पब्लिश किए गए हैं. इंडिया फर्स्ट वर्चुअल म्यूजियम, फर्स्ट वर्चुअल जू इनोग्रेटेड इन इंदौर with 3D images and 14D images. The virtual images, 14D images is virtual images plus motion sensor plus environment effect. इस वर्चुअल जू के टिकट है 70 रुपीज़ पर पर्सन. ये एक PPP मॉडल बेस्ड जू वर्चुअल जू इनोग्रेटेड इन इंदौर. इंदौर इज लोकेटेड इन MP और महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश. सूर्यपथ तिरंगा ग्लोबल relay follow the rising sun path. The rising sun path started from the Fiji, Suva and then ended in the USA, San Francisco. The Paricha Wire designated as the World Heritage Irrigation Structure WIS is located in UP. The International Commission on Irrigation and Drainage conducted its 26th conference in France. Asia's first desert-themed night safari is coming up in Gujarat Disa village, the Banaskantha district. The exotic animals are cheetah and kangaroo. पहले हम ब्रिक्स ICT ट्रैक के बारे में पढ़ चुके हैं. सो वी विल शिफ्ट टू द नेक्स्ट न्यूज़. द ISRO founded on 15th August 1963. The headquarters is Bangalore. Launch pads are Sriharikota, Tamil Nadu and Andhra Pradesh region. Presently, chairman of ISRO is V. Narayan. हम लोग ये न्यूज़ भी कवर कर चुके हैं. सो विल शिफ्ट टू द नेक्स्ट न्यूज़. 19 अगस्त की न्यूज़ में इम्पॉर्टेंस है. इंडियन आर्मी कॉन्टिंजेंट एक्सरसाइज मैत्री में पार्टिसिपेट कर रही है. मैत्री में पार्टिसिपेट करने के लिए ये लोग थाईलैंड जा रहे हैं. और थाईलैंड में थाईलैंड के जो कैपिटल है वो बैंकॉक है. करेंसी है बाट करेंसी. यहाँ पर रबर और पाम ऑयल फेमस है. 2025 में ये उमरोई मेघालय में हुई थी और 2026 में ये थाईलैंड में हो रही है. हिमालयन प्लान एक है, उसको द निर्मल पूजा के नाम पे, निर्मल पूजा के ऑनर में नेम किए गए हैं. द इम्पेशियंस निर्मल फूल. ये 2800 से लेकर 2900 मीटर की ऊंचाई पर देखी जाती है. इंडिया भूटान में हाइड्रोइलेक्ट्रिक ट्रैफिक प्रोटोकॉल हो रही है हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के लिए. द प्रोजेक्ट नेम इज पुनः सांचू 2. रिलायंस एंड रोल्स रॉयस पार्टनर हुई है टू डेवलप कॉम्बैक्ट एरो इंजिन्स फॉर फाइटर जेट के लिए एरो इंजिन डेवलप करने के लिए. द नेशनल अनुभव अवार्ड इज डिक्लेयर्ड फॉर 15 people received the award. It is for Department of Pension, from the Department of Pension. Next news, the Sangam Tunnel, Jammu Kashmir Srinagar connectivity. For Jammu Kashmir and Srinagar connectivity, it's reduce the connectivity up to 2 kilometer. पहले ये कनेक्टिविटी थी 15 किलोमीटर टोटल रोड, ये 2 किलोमीटर कम हुई है. नाउ द कनेक्टिविटी इज़ अबाउट टोटल 13 किलोमीटर रोड. ये नेशनल हाईवे 144A और गोल्डन आर्च रोड में है.
द जल जीवन मिशन के अंडर रूरल हाउस होल्ड की जो टैप वाटर कवरेज ये इंक्रीज हुई है 16.7% इन 2019 टू 82% इन 2026 में। ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर आती है और जल जीवन मिशन लॉन्च हुई थी 15 अगस्त 2019 में। धीरज शेठ was conferred the honorary general rank in नेपाल। धीरज शेठ द जनरल आर्मी चीफ ये इन्होंने रिसीव किए हैं गार्ड ऑफ ऑनर अवार्ड फ्रॉम द नेपाल। ऋषभ पंत become the fastest batter to hit 100 sixes in टेस्ट क्रिकेट, ब्रेकिंग एडम गिलक्रिस्ट रिकॉर्ड। एडम गिलक्रिस्ट ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर है। ई स्पोर्ट्स में 2026 में भी मैग्नस कार्लसन ने जीत हासिल की हुई है द सेकेंड कॉन्जिक्यूटिव ईयर में। द प्राइज मनी ऑफ द ई स्पोर्ट इज $25,000 USD। नेक्स्ट 20 अगस्त करंट अफेयर्स। द हकाइंडे हिचिलेमा ये हैज़ बीन इलेक्टेड, ये री इलेक्टेड हुई है जाम्बिया के प्रेसिडेंट के रूप में फॉर ए सेकेंड 5-year टर्म, फॉर ए सेकेंड टर्म दिस ईच टर्म 5 year। जाम्बिया साउथ अफ्रीका में लोकेटेड है, लूसा का कैपिटल है। ये एक लैंड लॉक कंट्री है और द लैंग्वेज इज़ इंग्लिश लैंग्वेज। जाम्बिया की नेशनल लैंग्वेज इज़ इंग्लिश लैंग्वेज। फर्स्ट एवर गाइड टू ग्रासलैंड एंड अदर ओपन नेचुरल इकोसिस्टम ऑफ इंडिया लॉन्च्ड इन COP17, COP कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 17th एडिशन, जो होस्ट हुई है उलानबातर मंगोलिया में। स्पेसएक्स कंपनी 2 फैल्कन 9 रॉकेट विद इन जस्ट 38 मिनट्स के अंदर लॉन्च किए हुई है। द नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स 2025 अनाउंस्ड बाय मिनिस्टर ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स टू रिकॉग्नाइज एक्सीलेंस इन स्पोर्ट्स। यहाँ पर 29 अगस्त स्पोर्ट्स डे होती है मेजर ध्यानचंद जी के शरण में, रिमेम्बरेंस में। द नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स अर्जुन अवार्ड्स 4-year परफॉर्मेंस को देखी जाती है। अर्जुन लाइफ टाइम अवार्ड्स इज अचीव्ड बाय दिस ईयर अरुमाय नायागम फुटबॉल से ये एक फुटबॉलर है। द्रोणाचार्य अवार्ड फॉर कोच के लिए एथलेटिक्स में प्रवीर सिंह और बॉक्सिंग में छोटे लाल यादव को मिली है। द्रोणाचार्य अवार्ड फॉर लाइफ टाइम मिली है बॉक्सिंग से धर्मेंद्र सिंह यादव को और रेसलिंग से वीरेंद्र कुमार जी को। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार मिली है आर्मी पैरा ओलंपिक नोट पुणे को। मौलाना अबुल कलाम अवार्ड यूनिवर्सिटी इज द ओल्डेस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड। नेक्स्ट, अपराजिता पारांगला 2026 is the name of the All India Girls High Altitude Long Trek 2026 flagged off by the Defense Minister in New Delhi। ये फुट ट्रैक मिशन है। ट्रैकिंग जो है होती है माउंटेन में, वो ये उसी तरह की फुट ट्रैकिंग का मिशन है। पार्टिसिपेट 28 गर्ल्स ने पार्टिसिपेट की है। 30 डेज की मिशन है और डिस्टेंस है 250 किलोमीटर और 250 किलोमीटर डिस्टेंस है। पारंगना पास जो 5578 मीटर हाइट पे है, ये हिमाचल प्रदेश लाहौल स्पीति टू लद्दाख चांगथंग वैली को डिस्टेंस को कनेक्टिविटी देती है। द वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे 19 अगस्त एवरी ईयर सेलिब्रेट किए जाते हैं और इसके साथ ही
वर्ल्ड मॉस्किटो एंटी मॉस्किटो डे भी सेलिब्रेट किए जाते हैं। एंड अगेन नेक्स्ट न्यूज is West Bengal first celebrated the Kaushal Mahotsav for the skill development event as a skill development event. Asian Junior Bridge title for India won by Vignesh Baramula and Sharana Devi, women. It is a Bliss is a chess sport. ये हुई है मुंबई में 16 से लेकर 26 अगस्त तक 10 कंट्रीज पार्टिसिपेट की हुई है। बांग्लादेश की 23rd प्रेसिडेंट इलेक्ट हुई है मिर्जा फखरुल इस्लाम आलमगीर। बांग्लादेश की जो पार्लियामेंट है उसको जातीय संसद के नाम में जाना जाती है। 20 अगस्त को हम और एक दिवस मनाते हैं, वो है हार्मनी डे और सद्भावना दिवस। इट इज़ रिलेटेड टू आवर फॉर्मर PM Rajiv Gandhi जी's हैप्पी बर्थडे। इट इज़ ऑल्सो नोन एज एंटी-टेररिज्म डे। 20 August also celebrated as Akshay Urja Divas and Renewable Energy Day. Our targeted energy for 2030 is 500 gigawatt. Next news, hunger hotspot. According to the hunger hotspot 2026 report, 13 countries are facing severe food crisis. Like highest concern are Sudan, South Sudan, Yemen, Palestine, Somalia, Nigeria. Next, GSLV F-17 rocket is ISRO preparing to use for launch of GSAT-1A US-05, the Earth observation satellite in September 2026. इस GSLV सैटेलाइट में 3 स्टेज की फ्यूल है, सॉलिड, लिक्विड एंड क्रायोजेनिक। नेक्स्ट, यूनियन कैबिनेट रेलवे मल्टी ट्रैकिंग प्रोजेक्ट्स को अप्रूव किए हैं। ये 410 किलोमीटर अक्रॉस 4 स्टेट। द स्टेट्स आर वेस्ट बंगाल, बिहार, आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु। C. Joseph Vijay, current CM of Tamil Nadu, who sought fair and equitable treatment for southern states from the centre at the Southern Zonal Council meeting. Zonal Council are 6 Zonal Council: Northern Zonal Council, headquartered Delhi; Central Zonal Council, headquartered Prayagraj or Allahabad; Eastern Zonal Council, headquartered Kolkata; Western Zonal Council, headquartered Mumbai; and another Northeastern Zonal Council, headquartered is Shillong; and Southern Zonal Council, headquartered is Chennai. 65th Subrata Cup International Football Tournament inaugurated at Delhi. It is Junior Under 17 फुटबॉल टूर्नामेंट। 108 टीम पार्टिसिपेट कर रही है। ये BR अम्बेडकर स्टेडियम न्यू दिल्ली में हो रही है। National Commission for Women launched Ashoda AI initiative at Jalandhar to promote the digital empowerment of women. BRICS Youth Council meeting or Youth Summit held successfully Gandhinagar, Gujarat. Tamira-Bharani River or Porunai River in Tamil Nadu has been declared as a legal person, marking a milestone in India's art jurisprudence. इस पोरुनी रिवर की ओरिजिन है वेस्टर्न घाट से। ये डेल्टा बनाती है गल्फ ऑफ मन्नार। नेक्स्ट न्यूज, लक्ष्मण न्याप्पन become the youngest chartered accountant at 16 years of age.
announced in Dubai. The Postal Department launched a special cover stamp on Medak Fort history. The Medak Fort ये तेलंगाना में है, ये काकतीय डायनेस्टी से रिलेटेड है. Bundi Bugio strain of Ebola virus is driving deadly outbreak in Democratic Republic of Congo और DRC. 2000 के ऊपर डेथ हो चुकी है और 5000 पीपल हॉस्पिटल में एडमिट है. वुमेन्स हॉकी वर्ल्ड कप 2026 16th एडिशन होस्ट इन बेल्जियम नेदरलैंड्स. 16 टीम पार्टिसिपेटेड. इसमें जो पूल 1 है उसमें इंडिया टॉप किए हुई है. इंडिया साउथ अफ्रीका को डिफीटेड की है 6-1 में. नेक्स्ट न्यूज़ फ्रॉम 22nd August 2026. 2 doctors from Mumbai are said to receive Pakistan's top civilian award for keeping Mohammad Ali Jinnah's illness as a secret. मोहम्मद अली जिन्ना को टीबी हुई थी और ये टीबी डायग्नोस किए थे इन 2 डॉक्टर ने. इन 2 डॉक्टर के नाम हैं डॉक्टर जल रतन जी पटेल एंड डॉक्टर जल धैबू. ये रेडियोलॉजिस्ट थे. इसको जो अवार्ड दी जा रही है वो निशान है इम्तियाज अवार्ड. 1980 में ये अवार्ड दिलीप कुमार जी को भी दिया जा चुके हैं. दिव्यास्त्र MK3 India's first jet powered loitering munition was developed by a company based in Lucknow company. The company name is Kawa UAV Private Limited. It is a startup company. Drone is Chennai company Garuda. UAV full form is unaerial vehicle. Next, Shenchal Wildlife Sanctuary is located in West Bengal. It is located in Shingolila National Park. East Somanath has been appointed to the Central Board of the RBI, Reserve Bank of India, and also the second person appointed to the Central Board of RBI is Anand Gopal. S. Somnath जी इसरो के फॉर्मर चेयरमैन थे. NASA organization abandoned the rescue mission of Swift telescope. Razor Pay company has launched the Vulcan AI foundation model for payment to safe and secure payment behavior with AI model. Ladakh has the Union Cabinet approved a bench of Jammu and Kashmir High Court. Ashutosh Paridar has been selected to receive the 47th Sarola Puraskar. Sarola means Saraswati in Odia language. The Sarola Puraskar is in literature field. Next news. UZD, who is set to feature in the Asian Games 2026 from China. She is a swimmer. Next, veteran South Indian actress Shankara Manchi Janaki or Shoyer Janaki, death 94 years age. She received Padma Shri at 2022. So ये थे 17 अगस्त से लेकर 22 अगस्त तक करंट अफेयर्स. थैंक यू.